अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज मैं जो रेमेडी समझने लेकर आई हूँ, ये जी मरियम परवेज़ ने कुछ दिन पहले पोस्ट की है। हम लोग भी यूज़ करते हैं गंदम का जो हलवा कह लें, लेकिन इसे बनाने का तरीका जो मरियम परवेज़ का था वो थोड़ा डिफरेंट था। मेरा जो है वो थोड़ा डिफरेंट है। तो सबसे पहले आपने पैन को गर्म कर लेना है। उसमें 1 चम्मच जो बड़े वाला चम्मच है वो आपने डाल लेना है गंदम का, और इसको अच्छी तरह से पकाना है। अब जी मैं आपको बताती हूँ कि इसको पकाया क्यों जाता है। इसको इसलिए पकाया जाता है जनाब कि इसके अंदर जो इसका ग्लूटेन है ना, वो इसका बिल्कुल ख़त्म हो जाए। ग्लूटेन जो है वो आटे की जो लचक होती है उसको कायम रखने के लिए आटे में अल्लाह की तरफ से मौजूद होता है। तो जब आटे के अंदर से हम उसकी लचक को ख़त्म कर देते हैं तो ये वाला आटा ना तो मोटा करता है और ना ही ये जो आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी है उसके लिए गले को एकदम से साफ़ कर देता है। जब आपने इसको देखना है कि ये अब हो गया है अच्छी तरह से कल का, यानी कि इसमें खुशबू आना शुरू हो गई है, तो इसके अंदर आपने जी 1/2 स्पून डाल देना है घी का, देसी घी का। अब देसी घी में विटामिन कौन कौन से हैं? विटामिन ए, ई, डी और के, जो कि हम सब के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। जो लोग समझते हैं कि जी देसी घी हमें मोटा करेगा, ये है वो है, उन लोगों के लिए मैं एक चीज़ बता दूं कि देसी घी आपको कभी भी मोटा नहीं करता है, बल्कि जो दूसरे रिफाइंड ऑयल वगैरह और इस तरह के सोया ऑयल्स वगैरह वो आपकी आंतों में जाके जम जाते हैं और ख़राब करते हैं। अब जनाब हमने इसको इस तरह से जब देखना है कि ये इस तरह से अच्छी तरह से प्रॉपर बन गया है, तब हम इसमें डालते हैं पानी तकरीबन इसमें 1/2 कप जाएगा। उसके बाद मैंने इसमें मिश्री यूज़ की है। मिश्री एक अच्छी चीज़ होती है, आप मिश्री या शहद यूज़ किया करें। मरियम परवेज़ ने वैसे इसके अंदर चीनी डाली थी। चीनी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है। जब भी आप मिश्री लें तो देखें उसमें लंबे लंबे धागे लगे हुए हों और वो बहुत ज़्यादा वाइट ना हो, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो, तो वो मिश्री जो है वो अच्छी होती है। और अब जब ये गाढ़ा हो गया है तो इसके अंदर मैंने इसको मज़ीद पावरफुल बनाने के लिए जो चीज़ ऐड की है वो है सीवी पाउडर है, वो मैंने इसके अंदर ऐड किया है। तो जनाब उसकी मैंने 1 पिंच इसके अंदर ऐड की है ताकि इसको मैं मज़ीद पावरफुल बना सकूं। और इसके बारे में जो वीडियो है वो उसका मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, अगर आपने देखना है कि सीवीड का जो विटामिन और मिनरल्स हैं वो इंसानी सेहत के लिए कितने अच्छे हैं। तो अब जनाब ये मेरा बन के रेडी हो गया है। आपने इसे गर्म ही यूज़ करना है ताकि आपकी गले की रगें जो है उनको सुकून मिल सके। तो जनाब गंदम की ताकत हमें इसके अंदर मिल गई, ग्लूटेन फ्री वो भी गंदम हो गई, और देसी घी की ताकत भी मिल गई। अब जनाब मैंने इसके ऊपर थोड़ी सी वाइट चॉकलेट और स्प्रिंकल डाल दी है ताकि अगर कोई भी खाए तो उसको थोड़ा फैसिनेट लगे। और लाइक कमेंट करना आपने भूलना नहीं है। साथ साथ जो जो इंस्ट्रक्शंस मैंने दिए उस पर आप अमल कीजिए और इसे खाकर बिस्तर में लेट जाएं, बाहर ना फिरें तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। अगर तो तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो एक दिन इसको मज़ीद बना कर खा लें, क्योंकि आपको इसके पॉजिटिव ही रिज़ल्ट मिलेंगे इंशाल्लाह ताला, और आपको महसूस होगा कि हाँ जी अपने अंदर कोई ना कोई ताकत की चीज़ तो ज़रूर गई है।